हे गाइस, मैं जा रही हूँ अपनी जुम्बा क्लास के लिए। रास्ते में काफी सारा ट्रैफिक था। पहुंच के मैंने ली एक कॉफी विद ओट मिल्क। इट सेज आई लाइक इट व्हेन यू स्माइल एंड गेस व्हाट, मेरी टी शर्ट सेज मेक मी स्माइल। वहाँ मिली मुझे मेरी दोस्त अमरीन और हम दोनों ने बैठ के नाश्ता किया। वो बहुत ही इंटरेस्टिंग खाना लेकर आई थी। इट वाज बॉइल्ड एग्स विद चिकन कीमा एंड सम ग्रीन चिलीज इन इट। देखो चिलीज निकालना है। हाँ मेरे को चिली निकाल। मैंने ग्रीन चिलीज निकाल दी उसमें से क्योंकि मैं मिर्ची नहीं खा पाती। इसमें नहीं है। एंड इट टेस्टेड सो गुड। वो कुछ फ्रूट्स भी लेकर आई थी और हमने बैठ के ढेर सारी बातें की। क्या आप भी वर्कआउट करते हो अपने दोस्तों के साथ? लेट मी नो।